ये प्रॉब्लम ये आ रही है इसको कि ये चार्जर मैं इसका प्लग इन करता हूँ बिस्मिल्लाह। ठीक है, ये चार्जर इसका प्लग इन किया, तो ये पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं। तो ये पावर वाला बटन पुश कर रहा हूँ लेकिन टर्निंग ऑन नहीं हो रहा, किसी किस्म की बटन बिल्कुल ओके लग रहा है। ठीक है, तो ये टर्निंग ऑन नहीं हो रहा, यही प्रॉब्लम आ रही है इसको। तो चलें इसको चेक कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये एसर का लैपटॉप है, एसर एस्पायर सीरीज़ है, 5733Z4851। ठीक है, ये प्रॉब्लम ये आ रही है इसको कि ये चार्जर मैं इसका प्लग इन करता हूँ बिस्मिल्लाह। ठीक है, ये चार्जर इसका प्लग इन किया, तो ये पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं। तो ये पावर वाला बटन पुश कर रहा हूँ लेकिन टर्निंग ऑन नहीं हो रहा, किसी किस्म की बटन बिल्कुल ओके लग रहा है। ठीक है, तो ये टर्निंग ऑन नहीं हो रहा, यही प्रॉब्लम आ रही है इसको। तो चलें इसको चेक कर लेते हैं क्या प्रॉब्लम है। इसी प्रॉब्लम में हमें आया ही है, ये टर्निंग ऑन नहीं हो रहा। तो इसको ओपन कर लेंगे, ओपन करके तो चेक करेंगे इसकी स्प्लाइस वगैरह मदरबोर्ड की, कि ये 19 वोल्ट से आगे 3-5 वोल्ट का एरिया क्लियर है या नहीं क्लियर, या क्या प्रॉब्लम आ रही है उसको। उसके लिए हमें इसको ओपन करना पड़ेगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं, इसको ओपन कर लेते हैं पहले बिस्मिल्लाह। तो सबसे पहले तो इसकी बैटरी ओपन निकाल लेंगे बाहर। ठीक है, बिस्मिल्लाह, ये बैटरी बाहर निकल आई है। ठीक है, अभी ये ओपन कर लेंगे इसको इसके बैक कवर को, और पहले इसकी रैम और जो सीमो सेल होता है उसको जो है ना चेक कर लेंगे बिस्मिल्लाह। नीचे ये कवर ओपन हो गया इसका, ये इसकी रैम आ गई है और ये सीमो इसका जो है ना सेल आ गया। ठीक है, तो ये रैम उतार लेंगे इसकी, चेक कर लेंगे तो कार्बन तो नहीं है, तो बिल्कुल ओके है रैम, कार्बन वगैरह नहीं है इसमें। ठीक है, तो रैम लगाते हैं दोबारा बिस्मिल्लाह। अभी ये इसका जो सीमो सेल है ये निकाल लेंगे बिस्मिल्लाह। ठीक है, ये सेल हमने निकाल लिए। तो अभी इसको एक दफ़ा चार्जर लगा के चेक कर लेंगे। कई दफ़ा ऐसा होता है कि सेल ख़त्म हो जाए बिल्कुल, तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम्स आती हैं कि लैपटॉप कंप्लीट जो है ना ऑन नहीं होता। ये सेटअप जो है ना इसका डिफ़ॉल्ट हो जाता है जिसकी वजह से जो है ना वो उसको लैपटॉप को ऑन नहीं होने देता। तो अभी ये चार्जर हम इसका प्लग इन करते हैं बिस्मिल्लाह। ये अभी लाइट ऑन नहीं हुई इसकी, पावर वाला बटन पुश करते हैं बिस्मिल्लाह। तो ये लाइट ऑन हो गई है इसकी, चेक कर रहे हैं। डिस्प्ले देखते हैं अभी आता है या नहीं। ऑफ हो गया, सीमोस उतारा है, तो एक से दो दफ़ा ऑन ऑफ भी होगा ये। नीचे डिस्प्ले भी इसका शो हो गया है। ठीक है, तो प्रॉब्लम जो है ना वो सीमोस का ही निकला है। ठीक है, अभी इसका जो सीमोस है सेल, इसको हम चेंज कर लेंगे। इसकी विंडो जो है ना विंडो रन करके चेक करते हैं। विंडो 7। ये प्रॉपर विंडोज़ की रन हो रही है। ठीक है, तो अब इसको शट डाउन करके तो इसका सीमोस जो है ना ये चेंज कर लेंगे। माउस नहीं इसका रन हो रहा, ये भी रन हो गया। तो शट डाउन करते हैं, इसका सीमोस जो है ना दूसरा इसको डालते हैं। इसमें लें ये दूसरा सेल लिया हमने, ये वोल्टेज इसको चेक कर लें। 3 वोल्ट के पास पास है, 3 वोल्ट ही इसको जो है ना सेल में आते हैं। तो बिस्मिल्लाह, अभी ये हम लगाएंगे इसको सीमोस को। ठीक है, तो इसको कर लेंगे कंप्लीट पैक करके, तो फिर इसको एक दफ़ा जो है ना ऑन करके चेक करते हैं। जी बिस्मिल्लाह, ये कंप्लीट पैक कर दिया। तो ये चार्जर्स का प्लग इन किया है, ये चेक करें बैटरी लगाई है इसको, ये चार्जिंग की लाइट भी ऑन हो गई है। तो ये पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं, ये टर्निंग ऑन भी हो गया, इसका डिस्प्ले वगैरह शो हो गया। ठीक है, तो कंप्लीट ओके है। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।